तक 24 न्यूज झाबुआ जिले से बड़ी खबर। भारी बारिश से किसानों की फसलें हुई बर्बाद। किसानों का आरोप, केंद्र सरकार नहीं कर रही राज्य सरकार की मदद। कृषि पर आधारित झाबुआ जिले के किसानों की खरीफ फसलें मक्का, सोयाबीन एवं कपास बर्बाद हो चुकी है। मध्य प्रदेश के आदिवासी अंचल झाबुआ में पिछले कई दिनों से हो रही लगातार बारिश ने अन्नदाताओं की कमर तोड़ कर रख दी है। अभी तक हुई बारिश ने पिछले 40 साल के बारिश के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। अगर वर्तमान बारिश की बात करें तो झाबुआ मौसम विभाग ने 1188 मिलीमीटर बारिश यानी 48 इंच बारिश अभी तक दर्ज की है, जो पिछले वर्ष की तुलना में 19% ज़्यादा है, जिससे कृषि पर आधारित झाबुआ जिले के आदिवासी किसानों की फसलें बर्बाद हो चुकी है। वहीं बात मेघनगर की करें तो मेघनगर के आसपास के गांवों के कृषकों की लगातार अतिवृष्टि के कारण फसल बर्बाद हो चुकी है। कृषकों की बर्बाद हुई फसलों के मुआवजे पर किस तरह राज्य सरकार व केंद्र सरकार एक साथ मिलकर कैसे इन किसानों की बर्बाद हुई फसलों का मुआवजा दिलवाएगी, यह अब प्रशासन व शासन को तय करना है। फसल खराब हो गई, सोयाबीन की फसल गई और बारिश की वजह से बिल्कुल पीला पड़ गया और नुकसान बहुत हुआ है। मुआवजे की क्या मांग है? मुआवजे कोई सुनवाई नहीं कर रहा है। नहीं कर रहा है। भारी बारिश होने के कारण झाबुआ जिले के थानला गांव में मक्का, भुट्टा और सोयाबीन और कपास वगैरह भारी गिरने के कारण बहुत नुकसान हुआ है और मुआवजा के लिए कई बार बोला पर मुआवजा नहीं मिला। इस भारी बारिश होने के कारण भुट्टे में अनाज भी ऐसा नुकसान हो गया। वर्तमान में झाबुआ जिले में जो पिछले लगभग एक हफ्ते से जो भारी बारिश का दौर जारी रहा है, उसमें कुछ फसलों की हानि की सूचना मिली है, लेकिन उन फसलों पर जितनी भी हानि हुई है उसका आकलन अभी तक सर्वे पूरा नहीं हुआ है। यह सर्वे लगातार हमारे पटवारी और फील्ड स्टाफ कर रहा है। अगर इसमें जो फसलों की हानि है उसका परसेंटेज ज़्यादा रहता है तो उस हिसाब से नियमानुसार मुआवजा राशि दी जाएगी सभी हमारे किसान मजदूरों को। इसके अलावा राज्य शासन की जो स्कीम है, जय किसान फसल ऋण माफी योजना या फिर जो बीमा योजना है, उसके तहत भी किसानों को लाभ दिया जाएगा।